एक तालाब में एक मेंढक रहता था। उसका नाम था टुनटुन। टुनटुन की सबसे बड़ी परेशानी थी, वो सोते समय जोर जोर से खर्राटे लेता था। रात होते ही खर्र खर्र मछलियां पानी में उछलने लगती, कछुआ कान बंद कर लेता और जुगनू भाग जाते। एक दिन सब जानवरों ने मिलकर फैसला किया, कुछ करना पड़ेगा। उन्होंने टुनटुन के पास एक छोटा सा पत्ता रख दिया। जैसे ही खर्राटा आया, पत्ता हिलने लगा। अरे, मैं तो ढोल बन गया। उस दिन के बाद टुनटुन सीधे सोने लगा और तालाब में शांति आ गई। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट